तब ये लड़का कहता है अच्छा बेबी मैं चलता हूँ, और कहता है शाम को मिलते हैं, और वहाँ से चला जाता है। तब ये लड़की अपने बॉयफ्रेंड को फोन लगाकर कहती है कहाँ पर हो, मेरा पति चला गया है, और फोन काट कर वहाँ से चली जाती। इधर ये नौकरानी कहती मैंने साहब को बताने की कोशिश की थी कि मैम साहब भागने वाली है अपने बॉयफ्रेंड के साथ, लेकिन साहब जी ने भी कुछ नहीं कहा। इधर ये लड़की अलमारी में रखे पैसे और सोना बैग में भर लेती है, और लड़की और उसका बॉयफ्रेंड वहाँ से भागने लगते हैं। लेकिन आगे जो हुआ वह देख कर जाना। रुक जाओ बेटा, इस गरीब लड़के का एक भी वीडियो वायरल नहीं हो रहा। अगर तुम इसे खुशी खुशी लाइक और सब्सक्राइब करते हो तो मेरा आशीर्वाद है कि तुम्हें हमेशा धन दौलत की प्राप्ति हो, और जाते जाते कमेंट में अपना नाम भी लिख देना, तुम्हारा आगे का समय अच्छा बीते। फिर लड़की का पति उन दोनों को भागते हुए देख लेता है और उनको वहाँ से भागा